पार्ट सात बुजो तो जाने पहलिया चलो सौ प्रथम आपेला आप विकल्प अपने जो है हरियाली कौन फैलाते हैं तो के पेड़ भूतल के रखवाले कौन है पर्वत नदियों का उद्गम कहाँ से होता है पर्वत से तरबूज प्याज बुझा कर क्या पूछता है हाल प्रत्येक हाथ में कितने सेवक है पांच कौन कभी पतला और कभी मोटा हो जाता है चांद चलना पसी खाली जगह आप छ नदी के पानी से खेतों की सिंचाई की जाती है पर्वतों पर बड़ी संख्या में पेड़ उगते हैं चांद बच्चों का मामा है तरबूज सबकी प्यास जाता है चिड़िया गगन की सैर करती है चलने सही वाक्य चुनकर विधान को पूर्ण कीजिए पेड़ अपने जीवन को सफल मानते हैं क्योंकि ब उन्होंने लोगों को मधुर फल दिए हैं प्यासी रहती है क्योंकि वे अपना पानी स्वयं नहीं पीती चांद की कोई बहन नहीं है फिर भी बच्चे उसे मामा कहते हैं चलो एक एक वाक्यों में प्रश्न जवाब आप प्रश्न पेड़ हमें किस तरह सुखी बनाते हैं? पेड़ हमें अपने फल फूल जड़ छाल और चीज देकर सुखी बनाते हैं पर्वत किसकी उद्गम स्थल है पर्वत नदियों और झरनों के उद्गम स्थल है नदी की क्या विशेषता है नदी की यह विशेषता है कि वह अपना पानी स्वयं नहीं पीती तरबूज बाहर और अंदर से कैसा होता है तरबूज बाहर से हर्ष और अंदर से लाल तथा हरा भरा होता है बाहर से हरा और अंदर से लाल प्रत्येक हाथ के कितने सेवक है प्रत्येक हाथ के पांच सेवक होते हैं चिड़िया की क्या विशेषता है चिड़िया की यह विशेषता है कि वह भी आलस्य नहीं करती और हमेशा कुछ ना कुछ करती रहती है प्रश्नों के उत्तर लिखे। पहली में पर्वत अपने बारे में क्या कहते हैं पर्वत कहते हैं कि हम पत्थरों के जंगल के जैसे हैं तन के साथ हमारा मन भी ऊंचा है हमसे ही नदियां और झरनों का जन्म होता है हम इस भूतल के रखवाले हैं बीजो प्रश्न नदिया अपने बारे में क्या कहती है नदिया कहती है कि हम अपना पानी स्वयं नहीं पीती पानी से भरी होकर भी हम प्यासी रहती है हम सारी दुनिया को पानी देती है हमारे पानी से खेत सिंचे जाते हैं नाविक हमारे पानी में नावें चलाते हैं हम તમારે લખવાના છે કક્ષા મેં ચાર બચ્ચે બેઠે હે વિશેષણ શું આવશે ચાર નીમકી પતિયા કડવી લગતી હૈ કડવી નદી મેં કાલા પાને હૈ કાલા અમારી પાઠશાળામાં બડા બગીચા હૈ બડા બાજાર મે

જામુન અને છેલ્લો શું આવશે તો કે મટર ચલો એના પછી દસમા પ્રશ્નમાં છે સાર્થક શબ્દ પર છે તમારે ગોળ કરીને લખવાનું છે મધુ મામા બાદલ સરળ સાવન તીર્થ નદી દલ વન અને મધ ચલો એના પછી વિરામ ચિહ્નો છે એ મૂકીને તમારે વાક્ય પૂર્ણ કરવાનું છે આપ ક્યાં ખાયંગે માને પૂછા નહીં બેટી તું કહા રહ ગઈ થી છી કેટના ગંદા પાણી હે મેરી પુસ્તક કા નામ રામાયણ હે વાહ કેટલી અચ્છી કિતાબ હે ચો એના પછી પ્રવૃત્તિમાં છે એ તમારે કોષ્ટક આપેલું છે એમાં તમારે શબ્દો સે વર્ક પહેલી છે એ ભરવાની છે અહીં તમારું આ ચેપ્ટર પૂરું થાય છે થેન્ક યુ